हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज आ गए हैं एक नए मेडिसिन के रिव्यू के लिए आपके सामने। आज का जो हमारा मेडिसिन रिव्यू का टॉपिक है वो है ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप। बेसिकली एक कफ सिरप है। इसके बारे में हम कुछ इन्फॉर्मेशन देखेंगे, इसके क्या यूज़ हैं, इसके क्या डोज हैं, इसके क्या कंपोजिशन का वर्क है, ये सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। बने रहिएगा वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो सही लगती हो, अच्छी लगती हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप दो टाइप में आती है। पहली बात, एक आती है शुगर फ्री और एक जो नॉर्मल मेडिसिन आती है वो तो आती है सिरप। यानी अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं तो आप ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप का शुगर फ्री वाला बॉटल लेंगे, और अगर आप नॉर्मल हैं तो आप, यानी अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप जो वाला बॉटल लेंगे। उसमें शुगर फ्री अलग से मेंशन है, ओके, और उसमें मेंशन रहेगा, उसकी कोई बात नहीं रहेगी। अब बात कर लेते हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की। तो इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो है वोकार्ट लिमिटेड, ओके, एंड इसका जो प्राइस है वो समथिंग अराउंड 125 रुपीज़ है। एंड जो इसका प्राइस है वो ऊपर नीचे होता रहता है, तो आप ये प्राइस एक बार ज़रूर देख लेंगे, ठीक है। एंड इसके बाद अब बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के लिए कि इसमें क्या क्या कंपोजिशन मिला हुआ है और ये किस लिए सिरप यूज़ होती है। तो बेसिकली ये कफ सिरप है, ओके। आपको जब सर्दी जुकाम के टाइम पे आप कफ जम जाने का समस्या आपका रहता है, ठीक है। आप इसमें मेंशन भी देखे होंगे आपको, फॉर वेट कफ है, यानी जो गीली कफ है, कफ जम जाती है और वो बाहर नहीं आती है, तो उसके लिए ये सिरप यूज़ किया जाता है। बंद नाक, ठीक है, आपके लंग्स में कोई इन्फेक्शन हो गया हो या लंग्स में आपका म्यूकस ज़्यादा जम गया हो तो उसको बाहर निकालने के लिए ये सिरप यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो नॉर्मल सर्दी जुकाम, खांसी, छींक आना, आँख से पानी आना, ये जो एलर्जिक सिम्टम्स हैं इसमें भी इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली इसको देखिए, इस पर स्पेशली मेंशन है कि फॉर वेट कफ, यानी ये वेट कफ के लिए है, यानी गीली कफ को बाहर निकालने के लिए है। तो ये एक आपके लिए सर्दी जुकाम के टाइम पे ये काफ़ी फ़ायदेमंद मेडिसिन हो सकती है। एंड इसमें जो कंपोजिशन मिला गया मेंशन है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव है आपको कफ को बाहर निकालने में और आपका कफ कोल्ड में, सर्दी जुकाम में आपको रिलीफ दिलाने में। तो इसका यही एक काम है, मतलब ज़्यादातर इसका यूज़ यही है कि ये आपकी जो कफ है इसको बाहर निकालने में मदद करता है। एंड इसके बाद आपके जो नोज़ है, विंड पाइप है, आपके जो लंग्स हैं, इसको रिलैक्स करने में आपको मदद करता है। इसके अलावा सर्दी जुकाम खांसी के टाइम पे आपका जो बंद नाक, ठीक है, और जकड़न हो जाती है, पूरी तरह से कफ जम जाता है, तो इस सब चीज़ों में ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। और आँख से पानी आना, ठीक है, आपको छींक बार बार आना, ये सब की ट्रीटमेंट के लिए भी सर्दी जुकाम में जो नॉर्मल ये जो सिम्टम्स आते हैं उनमें भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। अब बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के वर्क की। इसमें जो जो कंपोजिशन मिला है उसका क्या क्या काम है। तो बेसिकली इसमें जो कंपोजिशन मिला हुआ है वो है गुआफेनेसिन, जो कि 50 mg है, एंड टेरब्यूटेलिन इसमें 1.25 mg मिला हुआ है, एंड ब्रोमहेक्सिन 4 mg इसमें मेंशन है। अब देख लेते हैं इनके कंपोजिशन का वर्क क्या है। तो जो देखिए, इसमें जो टेरब्यूटेलिन है, टेरब्यूटेलिन एक ब्रोंकियोडायलेटर की तरह काम करता है, यानी फेफड़ों में ब्रोंकाइल के आसपास के जो मांसपेशियां हैं उनको आराम देता है और उनकी जकड़न को खोलता है ताकि आपको सांस लेने में वहाँ पे आराम मिले, ठीक है। तो आपके जो एयरवेज के जो मसल्स हैं उनको वो रिलैक्स करता है। एंड इसमें जो ब्रोमहेक्सिन मिला हुआ है, ये जो आपका जो म्यूकस, जो बलगम है, जो कफ जम गया है, उसको वो थिक करता है और बाहर निकालने में आपको हेल्प करता है। एंड गुआफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है, ठीक है, जो कि ये भी आपको म्यूकस को बाहर निकालने में हेल्प करता है, ठीक है। और आप इस सिरप के ऊपर भी देखे होंगे, आप यहाँ पे ब्रोजेडेक्स एसएफ के नीचे आप एक्सपेक्टोरेंट मेंशन है,
ठीक है। तो बेसिकली ये एक्सपेक्टोरेंट है, यानी आपके जो म्यूकस है आपको उसको बाहर निकालने में ये सिरप हेल्प करता है। तो ये जो तीन जो मैंने इसमें जो मेन कंपोजिशन है उसके यूज़ भी आपको बता दिए। काफ़ी कॉमन यूज़ है जो कि सर्दी जुकाम खांसी के टाइम पे आपको सिम्टम्स ऐसे हो जाते हैं, ठीक है। तो किसी का काम है कोई ब्रोंक्योडायलेटर है, किसी का काम है म्यूकस को बाहर निकालना, कोई एक्सपेक्टोरेंट का काम है तो उसका काम है आपका म्यूकस कम बने और जो म्यूकस को बाहर निकालने में, थिक करके बाहर निकालने में हेल्प करना। तो ये इसका वर्क है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। इसमें जो टर्बिटालिन है वो एक ब्रोंक्योडायलेटर की तरह काम करता है, यानी जो आपके जो फेफड़ों में ब्रोंकाइल के आसपास की जो मांसपेशियां हैं उनको आराम देता है और उनकी जकड़न को खोलता है ताकि आप सांस आराम से ले सकें, ठीक है। इन शॉर्ट आपके एयरवेज के मसल्स को रिलैक्स करता है। एंड इसमें जो ब्रोमहेक्सिन इसमें यूज़ हुआ है वो आपके म्यूकस को, यानी आपके जो कफ है, बलगम है, उसको थिक करके उसको बाहर निकालने में हेल्प करता है। और जो इसमें जो गुआफेनिसिन है, गुआफेनिसिन एक एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है जो कि म्यूकस का, यानी जो बलगम जो बन रहा है, कफ जो बन रहा है उसको कम बनने का काम करता है और उसको बाहर निकालने, थिक करके जितने जो पहले से हैं उसको बाहर निकालने का काम करता है। इस सब के चलते आपको कफ बाहर आने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा एंड आप फिर अच्छे से सांस ले पाएंगे और कफ कोल्ड की समस्या से आप बाहर आ पाएंगे। तो ये था यूज़ इसका। अब आप बात कर लेते, सॉरी, इसके कंपोजिशन का यूज़। और इसका यूज़ बेसिकली ये कफ सिरप है तो कफ को बाहर निकालने में आपको हेल्प करता है और इसके साथ साथ सर्दी जुकाम खांसी में ये यूज़ होता है। एंड इसके साथ साथ मैंने आपको पहले भी इसकी जो बेनिफिट्स है आपको एक्सप्लेन कर दिया है वीडियो की शुरुआत में ही। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट में। तो वैसे तो इसका कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन आपको कुछ नोज़िया की समस्या हो सकती है, कभी वॉमिटिंग की समस्या हो सकती है, स्टमक पेन की समस्या हो सकती है, स्वेटिंग की समस्या हो सकती है, स्किन रैशेस में हो सकते हैं। तो अगर ये सब चीज़ें हो रही है तो आप इसको लेना आप बंद करिए, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर आपको पहले से कोई बीमारी है तो आप एक बार इसको लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें कि अब आप प्रेग्नेंट वुमेन हैं तो आप इसको कंसल्ट करिए। अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं फिर भी कंफर्म करिए एक बार डॉक्टर से। सो अगर आपको कोई साइड इफ़ेक्ट दिखता है तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। एंड इसके अलावा बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो डोज इस पर मेंशन है, आप इसको 3 टाइम 2-2 चम्मच ले सकते हैं अगर आप एडल्ट हैं, और अगर आप बच्चे हैं तो आप इसको एक एक चम्मच 2 टाइम आप इसको ले सकते हैं, 2 से 3 टाइम आप ले सकते हैं। तो ये था इसका डोज, 2 चम्मच 3 टाइम फॉर एडल्ट एंड 1 चम्मच 3 टाइम फॉर चिल्ड्रेन। एंड इसको आप लेने से पहले आप ज़रूर कुछ खा लीजिएगा, खाली पेट इसको मत लीजिएगा और अल्कोहल इसके साथ मत लीजिएगा। अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो इसको लेते समय आप अल्कोहल को कुछ दिन दूरी बना लीजिएगा। सो ये था वीडियो ब्रोजेडेक्स एसएफ सिरप के ऊपर। होप यू लाइक द वीडियोज़ एंड इफ़ यू लाइक द वीडियोज़ प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।